अगले दिन टुनटुनी चिड़िया अपने बेटे के दोस्त टोनी चिड़े के घर जाती है और उसकी मम्मा से बात करती है। मुनमुन चिड़िया, क्या तुम्हें पता है कि कल हमारे बच्चों के साथ क्या हुआ? हाँ टुनटुनी चिड़िया, उन कौवों ने अपने बेटे के बर्थडे पार्टी पर गरीब पक्षियों को बुलाने से मना कर दिया। मुझे भी इस बात का बहुत बुरा लगा। मुनमुन बहन, क्या आपको केक बनाना आता है? अगर हम केक बनाना सीख जाए तो उन कौवों के केक से भी टेस्टी केक और ताज़ा केक हम अपने घर पर ही बना सकते हैं। हाँ टुनटुनी, चलो हम दोनों मिलकर घर पर ही केक बनाना सीखते हैं। लेकिन मुनमुन चिड़िया, मुझे तो केक बनाना नहीं आता। क्या तुम्हें केक बनाना आता है? नहीं टुनटुनी चिड़िया। प्यारे दोस्तों, अगर आपको ये पूरी कहानी देखनी है तो आप हमारे चैनल पर जाकर चिड़िया की बेकरी नाम की पूरी कहानी देख सकते हैं।